الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في شأن حبيبه جلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قلنا في البركة بذاته ومحيا وتعبر في العباد بذكره ورجاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حاضرين مكرم بزرگو اور دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم اور اس کا عظیم احسان ہے کہ اس نے ہم کو تاجدارِ قوم و مقام سرکارِ دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اللہ نے ہم کو آج تک زندہ رکھا ہمارے عقائد اور اعمال کی اصلاح کے لیے اور ہم تک اپنے احکام پہنچانے کے لیے قرآن مجید اور حدیث شریف جیسی دو نعمتوں سے سرفراز فرمایا. اور آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو جمعہ کے دن میں اپنے گھر میں اپنے دین کی کچھ باتیں سیکھنے اور سکھانے کے لیے اور اپنی عبادت کے لیے جمع فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کو تین چیزیں عطا فرمائی. ایک اس کا جسم ہے, ایک اس کا قلب ہے جس کو ہم دل کہتے ہیں, ایک انسان کی روح ہے. انسان کو یہ تین چیزیں اللہ عطا فرمائے. انسان یہ تین چیزیں نہیں ہیں. انسان نہ جسم کا نام ہے, نہ دل کا نام ہے, نہ روح کا نام ہے, بلکہ یہ تین چیزیں انسان کو عطا کی گئی ہیں. جب یہ تین چیزیں انسان کو عطا کی گئی ہیں تو ان تین چیزوں میں سے جو ہمیں نظر آتا ہے وہ صرف جسم ہے. جسم کے علاوہ ہمیں کوئی اور چیز نظر نہیں آتی. قلب ہمارا ہم کو نظر نہیں آتا, روح ہماری ہم کو نظر نہیں آتی. جیسے قلب نظر نہیں آتی اس کی بیماریاں بھی نظر نہیں آتی, روح نظر نہیں آتی اس کی اچھائیاں اور برائیاں بھی نظر نہیں آتی. جسم چونکہ نظر آتا ہے اس لیے جسم کی بیماریاں نظر آتی ہیں. جیسے جسم بیمار پڑتا ہے جسم کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, جسم کو علاج کی ضرورت ہوتی ہے, اسی طرح دل بھی بیمار پڑتا ہے اور دل کے بھی چند برائیاں ہوتے ہیں, دل کے بھی چند امراض ہوتے ہیں. اس کے لیے بھی دل کے مرض کو دور کرنے کے بھی ڈاکٹرز ہوتے ہیں اور اس کے پاس جا کر دل کا علاج کرانا پڑتا ہے. اب یہ مت سمجھیے کہ دل کے علاج سے مراد ہارٹ سرجری کروا لینا, کسی کو ہارٹ اٹیک آ گیا تو ہم سمجھ رہے دل کا مرض ہو گیا. وہ دل کا مرض مراد نہیں ہے. وہ دل جس کو ہم دل بول رہے ہیں وہ بھی اسی قسم کا ایک حصہ ہے. یہاں اس دل کی بات ہو رہی ہے جو ایک عالم کا نام ہے. ایک جیسے یہ جسم کی دنیا ہے ایسے خلق کی دنیا ہے. یہ ہمارے جسم کے اندر کا جو دل ہے جس کو ہارٹ کہتے ہیں وہ یہ نہیں ہے جس کی بات ہو رہی ہے. تو جیسے ظاہری گناہ ہے ویسے دل کے بھی گناہ ہیں. ظاہری اچھائیاں جیسے ہیں ویسے دل کے بھی اچھائیاں, ظاہری بیماریاں جیسے جسم کی اسی طرح دل کی بیماریاں بھی ہیں. لیکن چونکہ ہم کو جسم نظر آتا ہے تو جسم کی بیماریاں بھی نظر آتی ہیں, تو فوراً ہم علاج کی طرف توجہ کرتے ہیں اور ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں جس سے ہمارا جسم بیمار ہوتا ہے. اور اپنے آپ کو بچانا, احتیاط رکھنا, پریکاشنس کا استعمال کرنا یہ تمکر کے اور تقوا کے خلاف نہیں. جیسا کہ چند سال پہلے بھی ایک دو سال پہلے ساری دنیا ایک عالمی وبا کے لپیٹ میں آ گئی تھی, تو آپ کو کیا بتایا گیا تھا حکومت کی طرف سے کہ آپ سوشل ڈسٹینس اپنے آپ کو مینٹین کریں, ماسک لگائیں منہ پر,
तो बाज़ उलमा की तरफ से या बाज़ मजहबी तबके की तरफ से ये बात आई कि ये तवक्कुल के खिलाफ है, अल्लाह बीमारी देने वाला, अल्लाह शिफा देने वाला, अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए, सोशल डिस्टेंस से कुछ होने वाला नहीं है, बीमारी आपके मुकद्दर में है तो ज़रूर आकर रहेगी, मास्क लगाने से भी होने वाली बात नहीं, ऐसा बाज़ लोगों की तरफ से बात आई। लेकिन ये जो ख्याल है कि एहतियात इख्तियार करना ये तवक्कुल के खिलाफ है या अल्लाह पर भरोसा करने के खिलाफ जो कॉन्सेप्ट है ये कॉन्सेप्ट गलत है, क्योंकि खुद आका अलैहिस्सलाम ने एहतियाती तदबीर इख्तियार करने का हुक्म फरमाया कई मकामात पर, और आपके सामने वो तफसीली बयान उस वक्त कर दिया गया, अब वो मौजू नहीं है। मैं फकत इतना बताना चाहता हूँ कि जिस तरह हम ज़ाहिरी अपने जिस्म को बीमारी से बचाने के लिए प्रिकॉशंस का इस्तेमाल करते हैं और एहतियाती तदबीर का इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल इसी तरह दिल की बीमारियों से बचने के लिए चले एहतियाती तदाबीर हम उनको इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसलिए नहीं कर रहे हैं कि हमको मालूम नहीं कि इससे हमारा दिल बीमार हो जाता है, इससे हमारे दिल की दुनिया में वायरस आ जाता है। ज़ाहिरी वायरस तो वैक्सीन के जरिए ख़त्म भी हो सकता है, लेकिन अगर दिल किसी का बीमार पड़ जाए और दिल के अंदर बीमारी आ जाए तो फिर वो दिल की बीमारी दूर होने वाली नहीं है इल्ला माशाअल्लाह। तो हमको पता नहीं कि दिल की बीमार होता, दिल के अंदर भी बीमारी आ गया। कुरान मजीद में तबारक व तआला मुनाफिकी की अलामतें बयान करते हैं, सूरह बकरा के अंदर मुनाफिक की अलामतें क्या क्या होती है वो बयान करते करते अल्लाह ताला फरमाते हैं फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुम अल्लाहु मरदा। अल्लाह फरमाते हैं कि मुनाफिकों के दिलों के अंदर बीमारी है और अल्लाह उनकी बीमारी को कम करने के बजाय और बढ़ाता रहता है। तो पता चला कि दिल के अंदर भी बीमारी होती है, तो दिल की बीमारी कैसे पहचानेंगे और दिल की बीमारी का इलाज करने के लिए किसके पास जाएंगे, दिल की बीमारी से बचने के लिए कौन से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करेंगे और दिल के अंदर क्या क्या बीमारियां आ सकती हैं ये हमको नहीं मालूम। लिहाजा इस तरफ तवज्जो देकर अपने जिस्म को जैसा बीमारी से बचाते हैं ताकि वो हलाकत में न पड़ जाए, इसी तरह अपने दिल को भी बीमारी से बचाना चाहिए ताकि दिल हमारा हलाकत में न पड़ जाए। जिस्म अगर हलाकत में पड़ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, जिस्म अगर कमज़ोर हो जाए, जिस्म अगर बीमार हो जाए, जिस्म को मरज लग जाए तो कोई मुश्किल की बात उतनी ज़्यादा नहीं है जितनी ज़्यादा कि अगर हमारा दिल बीमार हो जाए तो उतनी बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि जिस्म अल्लाह के रहने की जगह नहीं है, दिल अल्लाह के रहने की जगह है। बंदे मोमिन के खल्क में अल्लाह रहता और बसता है, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत रहती और बसती है। जिस दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत रहना चाहिए, जिस दिल के अंदर अल्लाह के महबूब की मोहब्बत रहना चाहिए, जिस दिल के अंदर अल्लाह का डर, अल्लाह की खशियत, अल्लाह का तक़वा रहना चाहिए, जिस दिल के अंदर अल्लाह का इश्क रहना चाहिए, वो दिल अगर बीमार पड़ जाए तो फिर अल्लाह तबारक व तआला को हम कहाँ अपने दिल में बसा सकें। तो जिस्म की बीमारी उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करती इंसान के ऊपर जितना कि उसके खल्क की बीमारी इफेक्ट और असर करती है। तो खल्क की बीमारियों के बारे में जानना ज़रूरी, खल्क की बीमारियों में से आज एक चीज़ के बारे में आपके सामने बात रखेंगे, उस पर गौर करेंगे और हम देखेंगे कि ये बीमारी किस हद तक हमारे दिलों के अंदर मौजूद है। तो खल्क की बीमारियों में से जो नज़र नहीं आने वाली बीमारियाँ हैं, उन बीमारियों में से एक सबसे बड़ी बीमारी है हसद करना। आज के जुमा में यह हमारा मौजू रहेगा। सबसे बड़ी बीमारी दिल की क्या है? हसद करना। जिस्म की बीमारी जैसे कि बुखार आ गया, सर में दर्द हो गया, पेट में दर्द हो गया, कैंसर हो गया, या कोरोना वायरस आ गया, या कोई और बीमारी आ गई, ये सब शुगर है, बीपी है, टीबी है, न जाने खुदा जाने क्या क्या बीमारियाँ, लेकिन ये सारी बीमारियाँ जिस्म से मुतालिक हैं। अगर आपको हार्ट का भी प्रॉब्लम है, वो हार्ट भी इसी जिस्म का हिस्सा है, तो वो भी जिस्म की बीमारी शुमार हो। दिल की बीमारी नहीं बोलेंगे हार्ट प्रॉब्लम, हार्ट पेशेंट को दिल की बीमारी वाला मरीज नहीं बोलेंगे, वो भी जिस्म की बीमारी वाला मरीज है। दिल एक अलग दुनिया का नाम है, दिल एक अलग आलम का नाम है, दिल एक अलग जगह का नाम है। जब दिल के अंदर ये बीमारियाँ आती है तो हमको पता नहीं चलता। तो दिल की बीमारियों में से सबसे बड़ी और ख़तरनाक बीमारी क्या है बोलिए? हसद करना। अब हसद कहते किसको है, हसद की तारीफ क्या है, तारीफ से मुराद डेफिनेशन, इसका डेफिनेशन क्या है, हसद किसको कहते हैं आखिर? तो याद रखिए, हसद की तारीफ ये है, हसद इसको कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे को अगर कोई नियामत अता फरमाया, अल्लाह किसी बंदे को कोई नियामत अता फरमाया, हम अगर ये चाहें कि वो नियामत उस बंदे से छिन जाए, उस बंदे के पास से वो नियामत ख़त्म हो जाए और मुझे वो नियामत मिल जाए, इसको हसद कहते हैं।
हसद क्या है? एक और मरतबा आप सुनिए कि अल्लाह किसी को कोई नेमत अता किया, खा वो मुसलमान हो गैर मुस्लिम हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, अल्लाह ने उसको कोई नेमत दिया, जैसे कि इल्म अल्लाह अता किया, इल्म अल्लाह की एक नेमत है। किसी को अल्लाह ने माल दिया, माल अल्लाह की एक नेमत है। किसी को अल्लाह ने औलाद दिया, किसी को अल्लाह तबारक तआला ने एक मनसब, एक मुकाम, एक स्टेटस दिया सोसाइटी के अंदर। किसी को अल्लाह तबारक तआला एक अच्छा बड़ा घर दिया, किसी को अल्लाह तबारक तआला इज्जत दिया। ये सब अल्लाह की नेमतें हैं, अल्लाह के अलावा कोई ये चीज़ें हकीकतन देने वाला नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई ये चीज़ें देने वाला नहीं है। मुस्लिम को भी अगर ये चीज़ें मिलती हैं तो भी अल्लाह की तरफ से मिलती हैं, गैर मुस्लिम को भी अगर ये चीज़ें मिलती हैं तब भी अल्लाह ही की तरफ से मिलती है। तो अल्लाह किसी बंदे पर कोई नेमत अता करता है, किसी बंदे पर कोई मेहरबानी करता है, किसी बंदे को किसी दौलत से सरफराज करता है, और अगर हम ये चाहें कि वो नेमत उस बंदे के पास से ख़त्म हो जाए और मुझे वो नेमत मिल जाए, इसको हसद कहते हैं। और हम ये समझें कि वो बंदा उस नेमत का काबिल नहीं है, अल्लाह ने उसको दिया लेकिन वो उसका अहल नहीं है, वो उसके काबिल नहीं है, मुझे ज़्यादा हक था, मुझे ये चीज़ मिलना था, मुझे नहीं मिली और ये नेमत उस बंदे को मिल गई है, इस कैफियत को हसद कहते हैं, इस कैफियत को हसद कहते हैं। और एक हसद के साथ एक लफ्ज़ आता है, उसको कहते हैं रश्क करना, अरबी में उसको गिबता कहते हैं, गिबता। ये लफ्ज़ शायद हम कभी नहीं सुने होंगे, गिबता कहते हैं अरबी में, और उर्दू में क्या कहते हैं? रश्क करना। रश्क में और हसद में फ़र्क है। हसद क्या है? किसी के ऊपर अल्लाह नेमत किया तो हम ये चाहें कि वो नेमत उसके पास से ज़ाहिर हो जाए, वो नेमत उसके पास से ख़त्म हो जाए और मुझे मिल जाए, इसको क्या कहते हैं? हसद है, ये हराम है। और गिबता किसको कहते हैं या रश्क करना किसको कहते हैं? अल्लाह ने किसी को नेमत दिया, हम ये चाहते हैं कि वो नेमत उसके पास ख़त्म ना हो, उसके पास बरकरार रहे, लेकिन मुझे भी अल्लाह वो नेमत अता करे, इसको रश्क करना कहते हैं, इसको हसद नहीं कहते, ये जायज़ है। मसलन अल्लाह किसी को दौलत दिया, हम अगर ये चाहें कि वो दौलत उसके पास से चली जाए और मुझे मिल जाए तो ये हसद है, ये हराम है। अगर अल्लाह ने किसी को दौलत दिया और हम ये चाहें कि वो दौलत उसके पास से ना जाए, वो उसके पास रहे अपनी दौलत, लेकिन वैसी ही दौलत अल्लाह मुझे भी अता करे, उसके पास से नहीं जाना लेकिन मुझे भी अल्लाह वैसी अता करना, इसको रश्क कहते हैं, इसको हसद नहीं कहते। कोई अच्छा घर बना लिया तो हम ये चाहेंगे कि उसका घर उसको मुबारक, लेकिन मुझे भी अल्लाह वैसा घर अता करे, इसको रश्क कहते हैं, हसद नहीं कहते, ये जायज़ है। हसद किसको बोलते हैं? अब आप समझ गए ना, दो तीन मरतबा इसलिए बता रहा हूँ ताकि हमारे जहन में बैठ जाए। हसद किसको कहते हैं? कि हम किसी की नेमत का इजाला चाहें, किसी की नेमत को हम ख़त्म हो जाते हुए देखना चाहें, इसको हसद कहते हैं। तो हसद दुनिया में जाहिर होने वाला सबसे पहला गुनाह, सबसे पहला गुनाह, अल्लाह की सबसे पहली नाफरमानी जो जाहिर हुई है वो शिर्क या बिदात नहीं है, वो कोई गुनाह दूसरा गुनाह नहीं है, वो कोई शराब पीना, चोरी करना, जिना करना, कत्ल करना, ये सबसे पहले जाहिर नहीं हुआ। अल्लाह की सबसे पहले जो नाफरमानी की गई है और सबसे पहला गुनाह जो किया गया है कायनात के अंदर, वो हसद है। और वो गुनाह करने वाला हमारा दुश्मन शैतान है, जो इबलीस जिसका नाम है। कहाँ से हसद की इब्तिदा हुई? हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम जो हमारे दादा हैं, हमारे बाप हैं, हमारे बाप को अल्लाह तबारक व तआला पैदा करना चाहा, और पैदा करने के बाद या पैदा करने से पहले ऐलान किया फरिश्तों के अंदर कि मैं एक खलीफा को बनाना चाहता हूँ, लिहाजा ज़मीन के अंदर उसको अपना नायब बनाऊँगा, उसको खिलाफत अता करूँगा, उसको अपना खलीफा बनाऊँगा। तो जब शैतान को यह बात पता चली, तफसील में जा रहा वाकई कि वो हमारा टॉपिक नहीं है, सिर्फ एक आपको बता रहा हूँ कि हसद की इब्तिदा कहाँ से हुई। जैसे ही इबलीस को पता चला कि खलीफा आदम अलैहिस्सलाम को बनाया जा रहा है, अल्लाह का नाइब बनाया जा रहा है, अल्लाह का महबूब और मुकर्रब बंदा बनाया जा रहा है, अल्लाह अपने खिलाफत से, अपनी नियाबत से इसको सरफराज करने वाला है, तो इबलीस के दिल के अंदर सबसे पहले हसद पैदा हुआ कि मैं इतने लाखों साल से परवरदिगार की इबादत करते हुए आ रहा हूँ, जमीन का कोई कोना, कोई गोशा और कोई चप्पा ऐसा नहीं है जहां पर शैतान ने अल्लाह को सजदा न किया। हम समझते हैं कि शैतान अल्लाह के सिवा किसी और की पूजा करता था, नहीं, हरगिज नहीं, शैतान सिवाय अल्लाह के आज तक किसी की इबादत नहीं किया। शैतान ना अपनी इबादत कराता, ना खुद किसी और की इबादत करता, शैतान फकत अल्लाह की इबादत करता था, और एक दो साल नहीं, कई लाख साल अल्लाह तबारक व तआला की इबादत किया। अब वो ये सोचा था कि इतने लाख बरस अल्लाह ने मुझे इबादत, यानी मैं अल्लाह की इबादत किया और अल्लाह के इतना करीब मैं पहुंच गया कि मैं फरिश्तों का उस्ताद मुकर्रर हो गया, तो फरिश्तों का सदर बन गया, फरिश्तों का उस्ताद बन गया,
तो फिर अब मेरे अलावा और कौन खिलाफत का हकदार हो सकता है। तो जैसे ही ये बात आ गई उसके दिल के अंदर, उसने सजदा करने से इनकार कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने पूछा, मा मनाका अन तस्जुद लिमा खलक्तु बियदैया, ऐ इब्लीस, मैंने अपने दोनों हाथों से आदम को बनाया है, क्या चीज तुझे रोक रही है आदम को सजदा करने से, जिसको मैंने दो हाथों से बनाया तो उसको सजदा करने से इनकार कर रहा है, क्या सबब है? तो इब्लीस कहता है, अना खैरु मिन्हु खलक्तनी मिन नार व खलक्तहु मिन तीन, ऐ परवरदिगार, मैं इससे अच्छा हूँ, लिहाजा एक अच्छा शख्स एक बुरे शख्स के सामने सजदा नहीं कर सकता। कैसे अच्छा हो गया तू? हाँ, ऐसे अच्छा हो गया मैं कि तूने मुझे आग से पैदा किया और इसको तूने मिट्टी से पैदा किया। आग और मिट्टी का जब तकाबुल करेंगे, आग के अंदर बुलंदी है, मिट्टी के अंदर पस्ती है। आप अगर आग जलाएंगे तो आग नीचे की तरफ नहीं जाती, आग ऊपर की तरफ जाती है। आग की सिफत है ऊपर उठना और मिट्टी की सिफत है नीचे दबा हुआ रहना, मिट्टी कभी ऊपर नहीं जाती। तो वो ये चीज अल्लाह के सामने, ये फलसफा अल्लाह के सामने पेश करके बोला कि आग से मैं बना हूं, मेरे अंदर बुलंदी की सिफत है और ये आदम मिट्टी से बना है, मिट्टी के अंदर कमी और खिस्सत और किफत उसके अंदर होती है, लिहाजा मैं आग से बना हूं, ये मिट्टी से बना, इसके सामने मैं सजदा नहीं कर सकता। ये सबसे पहले उसका हसद हुआ, यह हसद उसको तकब्बुर पर उठाया और वो तकब्बुर करने लगा और फिर वो तकब्बुर उसको कुफ्र की तरफ लेकर गया। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन, शैतान ने अल्लाह की बात मानने से इनकार किया और तकब्बुर किया और काफिरों में उसका शुमार हो गया। फरिश्तों का उसका काफिर कैसे बन गया? सिर्फ एक हसद की वजह से। तो आप देखिए हसद कितनी बड़ी खतरनाक बीमारी है और ये नजर नहीं आने वाली बीमारी है, दिल की बीमारी है। किसी को अल्लाह ने कोई नियामत दिया, उस नियामत के ऊपर हमको जलने की क्या जरूरत है? उस नियामत के ऊपर हमको हसद करने की क्या जरूरत है? उस नियामत का उसके पास से जाहिर हो जाने की ख्वाहिश रखने की क्या जरूरत है? अल्लाह ने किसी को दौलत दिया, अल्लाह की मर्जी है, दौलत का मालिक कौन है? अल्लाह ने जिसको दौलत दिया क्या वो मालिक है दौलत का? अल्लाह ने किसी को बिल्डिंग दिया तो क्या वो साहिब बिल्डिंग उस बिल्डिंग का मालिक है? नहीं है। अगर मालिक होता तो जाते जाते अपनी कब्र में लेकर जाता। सारी दुनिया पर जो बादशाह हुकूमत किया, सिकंदर आजम, अलेक्जेंडर द ग्रेट, जब वो मरने लगा, उसका आखिरी वक्त आया तो वो वसीयत किया कि मेरे कफन से मेरे दो हाथों को बाहर रख देना। लोगों ने पूछा, बादशाह सलामत एक अजीब वसीयत कर रहे हैं, हम तो ये समझे कि आपकी सारी दुनिया में आपकी हुकूमत है, सल्तनत है, जायदाद है, आप जो कोई और वसीयत फरमाते होंगे, लेकिन आप ये अजीब वसीयत कर रहे हैं कि आप अपने दोनों हाथों को बाजू खोल देना, यानी कफन के बाहर रख देना खाली हाथ, ये क्या माजरा है? समझ नहीं आई बात। तो सिकंदर आजम कहता है कि मैं ये इसलिए वसीयत किया हूँ ताकि जो भी लोग मेरे जनाजे में आएंगे मुझे देखने के लिए, वो ये जान ले कि सारी दुनिया पर हुकूमत करने वाला सिकंदर आजम भी जब दुनिया से जा रहा है तो खाली हाथ जा रहा है। कब्र में हम दुनिया का एक दाना भी लेकर नहीं जा सकते, एक घास का तिनका भी हम कब्र में लेकर नहीं जा सकते, हत्ता के हमारे जिस्म के कपड़े भी हम कब्र में लेकर नहीं जा सकते। हमारे मरते ही हमारे पीछे हमारे कपड़े छीन लिए जाएंगे और एक कपड़ा बाजार से लाकर उड़ा दिया जाएगा और कब्र में दफन कर दिया जाएगा। अगर मालिक होता तो कब्र में लेकर जाता, मालिक नहीं है कोई। किसी को अल्लाह ने दौलत दिया तो वो दौलत का मालिक नहीं है, वो उस दौलत का ट्रस्टी है, अमानतदार है। उस दौलत का वो क्या है? अमानतदार है। अल्लाह ने उसको अमानतदार समझकर उसके पास अमानत रखवाया है और कयामत के दिन उसकी अमानत के ताल्लुक से उसका हिसाब होने वाला है। तूने पैसा कहाँ से कमाया, कहाँ खर्चा किया, एक एक बाई का एक एक रत्ती रत्ती का अल्लाह तबारक वताला हिसाब लेने वाला। मालिक अगर हम हैं तो अल्लाह का हिसाब लेने का कोई हक नहीं। मसलन मैं मेरी चीज का मालिक हूँ, आप आके पूछ सकते हैं कि आप ये चीज़ कहाँ से खरीदें, ये चीज़ का आप कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं, ये चीज़ को ऐसे नहीं ऐसे इस्तेमाल करो। आप पूछने का हक है, मैं बोलूँगा आपको जरूरत क्या है, मेरी चीज़ है, मैं कैसा भी इस्तेमाल करूँगा। आपकी एक चीज़ है, आप जैसे चाहे यूज कर रहे हैं, मैं आकर आपको पूछने का कोई हक नहीं है कि आप ये कैसा इस्तेमाल कर रहे हैं। आप बोलिए तुमको क्या करने का है, मेरी चीज़ है, मैं मालिक जैसे चाहूँ यूज करूँगा। अगर हम मालिक होते हकीकत में तो अल्लाह तबारक व तआला हमको सवाल नहीं करता था। आखिरत में जब हम जाएंगे अल्लाह हमको सवाल करेगा। यही चीज बता रही है कि हम मालिक नहीं थे दुनिया के अंदर, हम सिर्फ अमानतदार थे। तो अल्लाह ने किसी को दौलत दिया तो उसको मालिक नहीं बना दिया, अल्लाह ने किसी को जायदाद दिया तो वो जायदाद का मालिक नहीं बन गया, अल्लाह ने किसी को घर दिया, बिल्डिंग दिया, गाड़ी दिया, सवारी दिया, अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में ऐशो आराम की जिंदगी अगर उसको अता फरमाया है, लग्जरी लाइफ अगर उसको अता
पास बनता है। अगर वो मालिक होता तो हसद करें बराबर कि ये मालिक है इतनी चीज़ों, वो मालिक ही नहीं है। बहुत बड़े ताबिरी गुजरे हैं, अल्लामा मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े ताबिरी गुजरे, सहाबा के शागिर्द थे, मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाते हैं मुझे एक बात समझ आ गई है, इसके बाद मैं किसी से हसद नहीं किया, हर एक से हसद करना छोड़ दिया। तो पूछा लोगों ने कि वो क्या बात है जो आपकी समझ आ गई है, तो अल्लामा मोहम्मद बिन सीरीन क्या फरमाते हैं, मैं जब किसी से हसद करने का अगर शैतान मेरे दिल में ख्याल करता है, मैं किसी की नियामत को देखता हूँ, किसी की दौलत को देखता हूँ, किसी को देखता हूँ, तो मेरे दिल में ख्याल आता है ये जन्नती होगा या दोजखी होगा। मसलन किसी के पास दौलत है और शैतान मेरे दिल में हसद पैदा करने की कोशिश करे तो मैं फौरन मुतवज्जे हो जाऊँ कि ये जन्नती होगा या तो कौन होगा, दो जखी होगा, दो में से कोई एक है, तीसरा तो नहीं, या तो ये जन्नती होगा आखिरत में या फिर दो जखी होगा। अगर ये जन्नती होगा तो जन्नत में जो नियामत है इसको अल्लाह देने वाला है, उसके मुकाबले में ये दौलत बहुत हेज है, हकीर है, लिहाजा मैं हसद करके क्या करूँगा, वहाँ तो जन्नत की ऐसी ऐसी नियामतें हैं इसको अल्लाह आखिरत में देने वाला है, और ये दुनिया की मामूली दौलत है जन्नत की नियामतों के सामने, तो मामूली नियामत पर मैं क्यों हसद करूँगा। अगर वो जन्नती हुआ, अगर वो दोजखी हुआ, तो फिर भी मुझे हसद करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आज जितना जीना है ये जी रहा है, जितनी नियमतों में रहना है रह रहा है, लेकिन बिल आखिर इसका ठिकाना दोजख बनने वाला है। तो वो जन्नती भी हुआ तो मुझे हसद की कोई जरूरत नहीं है, दोजखी भी हुआ तो मुझे हसद करने की कोई जरूरत नहीं है। इसी एक उसूल को अगर हम अपनी जिंदगी में उतार लें दोस्तों, तो किसी भी मुसलमान से हमको हसद नहीं होता। इसी एक उसूल को जो इमाम मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह अलैह का उसूल था, बस यही एक उसूल अपनी जिंदगी में होता है, जिस किसी के ताल्लुक से हमारे दिल में बोझ आए या हसद आए या जलन हमारे दिल में पैदा हो, तो हम फौरन अपने दिल को संभालें और अपने दिल की तरफ मुतवज्जे होकर हम ये तस्वीरें करेंगे, ये या तो जन्नती होगा आखिरत में या दोजखी होगा। अगर जन्नती होगा तो जन्नत की नेमतों के सामने दुनिया की ये नेमतें बेकार है, लिहाजा बेकार चीज पर क्यों हसद करना। अगर ये दोजखी है तो फिर जाना है इसको दोजख में, हसद करके मैं क्या करूँगा, आखिर ये चीज़ें छूटने ही वाली हैं इससे। तो इस तरह अपने दिल को संभालते हुए और अपने दिल को मनाते हुए हसद की बीमारी से अपने आप को बचाएं। और आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल हसद यकुलुल हसनाति कमा तकुलुन नारुल हतब। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिस तरह सूखी लकड़ियों को आग खा लेती है, इस तरह हसद हमारी इबादतों और हमारे नेकियों को खा जाता है। आप अगर सूखी लकड़ियों को आग लगाए तो कितनी जल्दी आग पकड़ लेती है, कच्ची लकड़ियाँ जल्दी नहीं जलती, लेकिन सूखी लकड़ियाँ जल्दी जल जाती है, और आग ज़्यादा लगाने की जरूरत नहीं होती, थोड़ी सी आग लगाए तो वो आग खुद ब खुद पकड़ लेती है और जलकर राख हो जाती है। ये मिसाल देते हुए आपका फरमाते हैं, जिस तरह सूखी लकड़ियाँ जलकर राख हो जाती है, आग सूखी लकड़ियों को जैसे खा लेता है, हसद भी नेकियों को और इबादतों को और अच्छे कामों को ऐसे खा लेता है। हम अच्छे काम तो कर रहे हैं लेकिन एट द सेम टाइम हसद भी है हमारे दिल में, तो हम तो खुशफहमी में है कि मैं इतने नेकियां कर लिया, इतने पांच वक्त पाबंदी से नमाज पढ़ लिया, इतने रोजे रख लिया, अल्लाह के रहम इतना खर्च कर दिया, इतना सदका दे दिया, इतना इंफाक कर दिया, इतने लोगों का भला कर दिया, ये सब कर दिया, हम ये खुशफहमी में है, मैं आखिरत में जाते ही बड़ा आदर मिलने वाला है। लेकिन अगर हमारे दिल के अंदर किसी से हसद है तो आका के इस इरशाद की रोशनी में ये सारी इबादतें सारी नेकियां सारी अच्छाइयां हमारी तबाह और बर्बाद होगा, जब जाएंगे आखिरत में एक भी नेकी वहां पर नहीं बचेगी। आप यूँ समझिए कि हमारे बैंक में बैलेंस था और हम खुशफहमी में है कि बैंक में 1,00,000 रुपये रखे हुए हैं, लेकिन आपको पता चला कि आपका अकाउंट हैक हो गया है और अचानक आपके बैंक में से पैसे चले गए, तो उस वक्त क्या कैफियत होती। यही कैफियत और उससे बढ़कर कैफियत आखिरत के दिन होने वाली है, अल्लाह हमारी हिफाजत करता है। हम यहाँ खुशफहमी में है कि मैं ये नेकियां कर लिया, लेकिन वहाँ जाएंगे तो पता चला नेकियां तो करे थे आप, अजर भी मिल गया था, सवाब भी मिल गया था, लेकिन हसद करे थे आप किसी से, उस हसद के नतीजे में आपके सारे नेकियों को बर्बाद कर दिया गया, उस हसद ने आपकी नेकियों को खा लिया। लिहाजा अपने नेकियों को, अपनी इबादतों को, अपने अच्छाइयों को बर्बाद होने मत दें। पहले हमारे पास नेकियां इबादतें कम हैं, पहले के ज़माने की इबादतें अगर हम देखते तो हमारी इबादतें उनकी इबादतों के सामने कोई माना नहीं रखती, कोई हकीकत नहीं रखती। एक एक रात में 200-300 रकात नमाज पढ़ने वाले इस उम्मत के अंदर गुजरे हैं, एक एक दिन में एक एक कुरान ख़त्म करने वाले इस उम्मत में गुजरे हैं। इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, रमज़ान का जब महीना आता, हमें फ़ख्र है कि हम ऐसे अज़ीमुश्शान इमाम के मुक़ल्लिद हैं, ऐसे अज़ीमुश्शान इमाम का अल्लाह ने हमको मुक़ल्लिद बनाया, देखो हमारा इमाम ऐसा है। इमाम आज़म अबू हनीफा सैयदना नौमान बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, रमज़ान का महीना आता,
फरमा रहा है। तो ऐसी इबादतें थी, हमारे पास ऐसी इबादतें नहीं है। बची कुची जो कुछ भी इबादतें हैं उसको हसब के जरिए क्यों जाहिर करना, उसको क्यों हसब के जरिए जाहिर करना। लिहाजा हमको चाहिए कि हसद से अपने आप की हिफाजत फरमाए। फिर एक और मरतबा आका अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे सहाबा की मजलिस है, सहाबा की मजलिस है, आका अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं इस हदीस की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं यहाँ से अब एक आदमी आएगा वो जन्नती होगा। क्या खुशनसीब सहाबा रहे होंगे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसको अल्लाह ने जन्नतों के तकसीम फरमाने का इख्तियार दे दिया, जिसको चाहे वो जन्नत तकसीम फरमाते हैं, जिसको चाहे वो हुज़ूर का इख्तियार है, जिसको चाहे जन्नत तकसीम फरमा सकते हैं, ये हुज़ूर का इख्तियार है। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, यहाँ से एक आदमी आएगा वो जन्नती है, जिसको अगर जन्नती को देखना हो इस आदमी को देखे, ऐसा हम गारंटी दे सकते हैं। हुज़ूर को अपने जैसा एक आम इंसान समझने वाले हजरत, क्या हम ऐसी गारंटी दे सकते हैं जन्नत की कि आप जन्नती हैं? मैं गारंटी दे रहा हूँ, हमारे खुद अपने जन्नती होने की कोई गारंटी नहीं है, हमारे खुद अपने जन्नती होने की कोई जमानत नहीं है। चल जाए कि हम दूसरे की जन्नती होने की जमानत दें, और अगर हम बोले भी किसी और के ताल्लुक से तो वो एक जन्नी बात होगी, यकीनी बात नहीं होगी। मसलन आप किसी का तख्वा परहेजगारी, किसी का इल्म, किसी की फजीलत, किसी की दस्तार जुब्बा वगैरह देकर आप बोले माशाल्लाह ये जन्नती है, तो एक जन्नी बात है, वो 100% गारंटी नहीं है कि वो जन्नती ही होगा, वो आपका एक गुमान हो सकता है। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी ज़बान से किसी को जन्नती कह दें वो गुमान नहीं हो सकता, वो 100% यकीन की बात होती है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया वमा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़बान से जो कुछ भी बोलते हैं वो अपनी तरफ से नहीं बोलते, वो अल्लाह की तरफ से बोलते हैं, वो अल्लाह की वही होती है। हम बोले तो अल्लाह की वही नहीं, हुजूर अगर बोले किसी को ये जन्नती है तो वो अल्लाह का कलाम होता है, ये तो फर्क है हमारे में और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुजूर ने फरमाया जन्नती को देखना हो तो इस शख्स को देखो जो अभी दाखिल होगा हमारी मजलिस के अंदर। अब सारे सहाबा मुतवज्जे, कौन है जिसको दुनिया में जन्नत की बशारत मिल गई है? एक अंसारी सहाबी दाखिल होते हैं। अब दूसरे सहाबा देख लिए, हाँ ये अंसारी सहाबी है, ये जन्नती है। अब आप सोचो कितना मकाम सहाबा के दरमियान उनका बढ़ गया कि जन्नती है, हुजूर जन्नत की जमानत दे दिए। दूसरे दिन का सेम यही मामला हुआ, फिर आका तशरीफ फरमाए, फिर आका फरमाते यहाँ से एक आदमी अभी दाखिल होगा वो जन्नती होगा, जिसको दुनिया में जन्नती का दीदार करना हो इस आदमी को देखो। कुर्बान जाए सहाबा किराम की अजमतों पर कि ऐसी ऐसी सोहबतें और ऐसी ऐसी मजलिसें अल्लाह तबारक ने उनके मुकद्दर में रख दिया। तो फिर वही सहाबी दाखिल हुए, अंसारी सहाबी, वही सहाबी जो पहले दिन दाखिल हुए थे वही सहाबी दाखिल हुए। तीसरा दिन आया, फिर तीसरी मरतबा सरकार ने यूं ही फरमाया कि यहाँ से जन्नती शख्स दाखिल होगा। फिर सहाबा ने गौर किया तो वही सहाबी, अंसारी सहाबी जो मदीना के रहने वाले थे वही दाखिल हुए। अब उन सहाबा के अंदर मजलिस के अंदर एक सहाबी थे अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला। अब वो देख लिए कि तीन दिन लगातार सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जन्नती होने की जमानत दी है, तीन दिन मुसलसल, लिहाजा कोई बड़ा अमल करते होंगे, कोई ज़्यादा खैरात करते होंगे इसीलिए जन्नती बने ना, ज़्यादा नमाज़ें पढ़ते होंगे, ज़्यादा कुरान पढ़ते होंगे, ज़्यादा रोज़े रखते होंगे, ज़्यादा कैसा ऐसा नेक अमल करते होंगे जिसकी वजह से ये जन्नती कहलाए, तो मैं इनके घर को जाकर इनके उस नेक अमल को देखूंगा। देखो सहाबा किराम के अंदर किसी के नेकियां तलाश करने की जस्तजू थी और हमारे अंदर किसी की बुराई तलाश करने की जस्तजू थी। हम क्या चाहते हैं? इसकी एक कमजोरी मेरे हाथ को लग जाना, उसके बाद इसका बताता हूँ, इसका एक ऐप मेरे को मिल जाना, एक बुराई इसकी मालूम हो जाना। हम किसी की बुराई को टटोलते रहते हैं और सहाबा किराम एक दूसरे की नेकियों को टटोलते रहते थे, इसके अंदर क्या नेकी है तलाश करो जो मुझे मिल जाए, मेरा काम हो जाए। इतना फर्क है सहाबा में और हम में, जमीन और आसमान के बराबर भी अगर हम नेकियां का अंबार जमा कर लें तब भी अदना सहाबी के कदमों के गर्द को नहीं पहुँच सकते। सहाबा किराम की अजमतें ऐसी है। तो वो सहाबी उनके घर पहुँचे और घर पहुँच कर कहने लगे कि हजरत मैं थोड़ा अपने वालिद से कुछ नाराज़ हो गया, कुछ जो है अनबन हो गई हमारे दरमियान, तो मैं जो है कसम खा लिया कि तीन दिन तक मैं अपने घर को वापस नहीं जाऊँगा, लिहाजा मेरा कोई ठिकाना नहीं है, आप मेरे मुसलमान भाई हैं, आप मुझे अपने घर में तीन दिन रुकने की इजाज़त दें। अगर हमारे पास कोई ऐसा मुसलमान आके पूछा तो हम इजाज़त देते, हम अपने मुसलमान भाई को कभी भाई नहीं समझते, इसीलिए इजाज़त नहीं देते। मुसलमान को अपना भाई समझे पहले, सगे भाई से बढ़कर मुकाम एक मुसलमान भाई का होता है, मुसलमान को अपना समझे। हमारे अंदर ये बीमारी है कि हम अपनों को अपना नहीं समझते, सबसे बड़ी बीमारी।
कोई भी मुसलमान किसी भी कबीले का, किसी भी खानदान का, किसी भी मुल्क का, किसी भी जबान का रखने वाला, किसी भी नस्ल का, किसी भी रंग का, वो मुसलमान है, वो कलमा पढ़ने वाला है, तो वो हमारा भाई है, हमारा भाई है, हमारे घर पर उसका हक है, वो हमारे घर में बिला झिझक आ सकता है, बैठ सकता है, रह सकता है, खा सकता है, सो सकता है, जा सकता है। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर इस कदर हक है। तो ये सहाबी पहुंचे, कहने लगे आप इजाजत दें मैं आपके घर में 3 दिन रुकना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा बेशक आप मेरे भाई हैं, बेशक आप जब तक चाहें मेरे घर में रुक सकते हैं। अब वो घर में रहकर उनके अमल पर गौर कर रहे हैं। कौन? अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। वो अंसारी सहाबी के अमल पर गौर कर रहे हैं कि ऐसा कौन सा इनका अमल है जिसने इनको जन्नती बना दिया और आपका 3 दिन तक मुसलसल इनके जन्नती होने की जमानत दी है। वो देख रहे सुबह में मामूल के मुताबिक तहज्जुद पढ़ रहे हैं, कुरान की तिलावत है, फराज की पाबंदी है, सब कुछ जैसा ये कर रहे हैं वो भी वैसे कर रहे हैं। कोई इजाफी अमल उनको नजर नहीं आया, कोई इजाफी अमल नजर नहीं आया। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब इहयाउल उलूम के अंदर ये वाकया लिखे हैं, कोई इजाफी अमल उनको नजर नहीं आया। तो वो 3 दिन जब मुकम्मल हो गए तो जाने लगे कि हजरत 3 दिन मुकम्मल हो गए, इजाज़त दे मैं जाता हूँ। कहने लगे जाइए बेशक आप अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी से जाएं। वो थोड़ी दूर गए फिर वापस पलटे और पलट कर कहने लगे आप जानते हैं कि मैं आपके घर में 3 दिन क्यों रुका था? कहने लगे तो आप ही ने बताया ना वालिद से आप कुछ नाराज। कहने लगे नहीं, हकीकी वजह वो नहीं, हकीकी वजह यह है कि हमेशा मजलिस में सरकार की बैठे थे, सरकार 3 दिन तक मुसलसल फरमाए कि यहाँ से जन्नती आएगा और उसी वक्त 3 दिन तक आप ही तशरीफ लाए, तो हम आपका अमल देखने के लिए आए, लेकिन मैं 3 दिन तक देखा हूँ कोई खास अमल आपका नजर नहीं आया। वही फराइज की पाबंदी, वही वाजिबात, वही सुन्नतों की पाबंदी है, कोई इजाफी अमल जिसकी वजह से आपको जन्नती डिक्लेयर की है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे नजर नहीं आया, लिहाजा मैं वापस जा रहा हूँ। तो वो सहाबी अंसारी सहाबी फरमाते हैं मेरा तो कोई अमल ऐसा नहीं है जो मुझे जन्नत में लेकर जाए, वही है जो तुमने 3 दिन रहकर देख लिया। हाँ मेरे अंदर एक कैफियत है, हो सकता है आका अलैहिस्सलाम में उस कैफियत की वजह से मुझे कहा हो कि जन्नती है। तो वो सहाबी पूछते हैं अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस फरमाए क्या आपके दिल की कैफियत? तो कहते हैं मैं किसी मुसलमान से हसद नहीं करता, मैं किसी मुसलमान से जलन नहीं रखता अपने दिल के अंदर, किसी से जलिस फील नहीं करता, ये मेरे अंदर की ये सिफत, ये कैफियत है, इसी वजह से हो सकता है आपका ने मुझे जन्नत ही करार दिया। तो वो अपने हाथ पर हाथ मारकर कहते हैं अब्दुल्लाह बिन अम्र रज़ियल्लाहु अन्हु अरे यही तो चीज़ है जो हमारे अंदर नहीं है और आपके अंदर। तो क्या पता चला कि हसद को जब मुसलमान अंदर छोड़ता है आपका उसको जन्नत की खुशखबरी दे रहे हैं। फराइज और वाजिबा जो सुन्नत की पाबंदी जरूरी है उसके अलावा जन्नत नहीं मिल सकती, वो होते हुए इजाफी चीज क्या अपने दिल से हसद को दूर करना। ये हदीस से एक और बात भी पता चली थी, हसद दिल में होता है बाहर जाहिर जिस्म पे होता है? बोलिए ना साहब, हसद दिल के अंदर होता है या जिस्म पे जाहिर होता? मेरे दिल में किसका हसद है मेरे को मान लो, किसी और को तो नहीं मान लो। आपके दिल में किसके बारे में हसद है वो आपको मान लो, किसी और को नहीं मान। जाहिर में नजर को नहीं आता, पेशानी पे लिखा हुआ तो नहीं आता कि इसके बारे में यह हसद कर रहा है। अब आपका को कैसे पता चल गया कि इस मुसलमान के दिल के अंदर किसी का हसद नहीं है? दिल की कैफियत तो अल्लाह जानता है। वल्लाहु अलीमुन बिज़ाति सुदूर, अल्लाह ताला कुरान में जा वला फरमाया कि अल्लाह दिल की हालत जानने वाला है, अल्लाह दिल की कैफियत जानने वाला है, दिल की हालतें अल्लाह जानने वाला है। ये आका अलैहिस्सलाम को कैसे सामने वाले के दिल की कैफियत पता चल गई कि इसके दिल के अंदर किसी का हसद नहीं है, लिहाजा इसको मैं जन्नती डिक्लेयर करना चाहिए। हदीस पढ़ना कोई कमाल नहीं है, हदीस से जो फहम मिलता है वो फहम अल्लाह की सबसे बड़ी नियामत होती है। हालांकि हदीस के अंदर अल्फाज में लिखा हुआ नहीं है कि आका ने उनके दिल की बात को जान लिया, लेकिन उस हदीस का फहम ये समझ में आ रहा है और उस हदीस से ये मफहूम और माखूज हो रहा है कि हसद किसी का उनके दिल में नहीं है, ये उनके दिल की कैफियत थी। अल्लाह ने सलाम के ऊपर उनके दिल के अंदर की छुपी हुई कैफियत को जाहिर कर दिया, अल्लाह ने जाहिर किया। अब अगर कोई आयत पेश कर ले हमारे सामने और ये कहे कि अल्लाह दिल की बातों को जानता है और आप आका को दिल की बात जानने वाला कह रहे हैं शिर्क कर दिया, तो हम उनको बताना चाहते हैं कि वो जितनी भी आयतें आप पेश करेंगे हमको मालूम है कौन सी आयतें हैं और उसमें क्या अल्लाह बोलना चाहता है। हम हर चीज ये कह रहे हैं कि जिस तरह अल्लाह अपने ज़ाती तौर पर किसी के बताए बगैर दिलों की हालतों को जानता है, इस तरह ذاتی طور پر مستقل طور پر کسی کے بتائے بغیر آقا علیہ السلام دل کی کیفیت کو جانتے ہیں۔ اگر یہ عقیدہ کوئی رکھ لے گا تو ضرور شرک ہوگا اور وہ شرک کہلائے گا۔ اہل سنت والجماعت کا ہرگز یہ عقیدہ نہیں ہے کہ جس طرح اللہ کا علم ہے اس طرح آقا کا علم ہے، جس طرح اللہ ذاتی علم رکھتا ہے اس طرح آقا ذاتی
के हम रखते हैं, जिस तरह अल्लाह को किसी के बताने की जरूरत नहीं है, आका को भी किसी के बताने की जरूरत नहीं है, ऐसा हमारा हरगिज़ अकीदा नहीं है। और अगर कोई ऐसा अकीदा रखता है तो वो तौबा करे अल्लाह की बारगाह। हमारा अकीदा ये है, अल्लाह अपने फजल करम से, अपनी अता से, अपनी मेहरबानी से, अपने लुत्फ से अपने महबूब को हर चीज़ की इत्तला देता है। अल्लाह का इल्म ज़ाती इल्म है, महबूब का इल्म अल्लाह की अता से है, अल्लाह का इल्म मुतलक इल्म है, महबूब का इल्म मुकय्यद इल्म है, अल्लाह का इल्म किसी के बताने की हाजत नहीं रखता और महबूब का इल्म अल्लाह के बताने की हाजत रखता। लिहाजा वो सहाबी के दिल की कैफियत, वो सहाबी आके बोले तो नहीं ना आका को या रसूल अल्लाह मेरे दिल में किसी का हसद नहीं है, बोले क्या, बोले तो हदीस में तो नहीं है बोले, बोल के आका खुद उनके दिल की कैफियत को पहचान लिया और ये अल्लाह की अता से। तो अब आप बताओ ये शिर्क हुआ, ये शिर्क नहीं हुआ। फहम की ज़रूरत है, खाली हदीस का मिल जाना कमाल नहीं है, हदीस का फहम मिलना भी सबसे बड़ा अल्लाह का कमाल। इसीलिए अल्लाह फरमाते हैं सही बुखारी शरीफ की हदीस है, आका सल्लल्लाहु फरमाते हैं मैं युरीदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह जिसके साथ भलाई का मामला करना चाहता है उसको दीन के अंदर समझदारी अदा करता। दीन मिलना जैसे कमाल की बात है, उससे भी बड़े कमाल की बात है दीन की समझदारी मिलना। कुरान की आयत मिल गई, हदीस मिल गई तो हम समझ रहे बड़ा कमाल कर दिए, उससे बड़ा कमाल यह है कि आपको उसकी सेंस हो, उसका समझ हो, उसकी उसका तफक्को आपके पास, उसका इदराक आपके पास हो, उसकी दिरायत आपके पास हो। लिहाजा ये अल्लाह का फजल करम है। तो बात ये चल रही थी कि वो सहाबी ने फरमाया मैं अपने दिल में किसी से हसद नहीं रखता, लिहाजा मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे जन्नत की खुशखबरी दो। तो हमको चाहिए कि हम अपने दिलों को इस बीमारी से पाक करें, जिसके भी बारे में हमारे दिल में ये ख्याल आया अरे अल्लाह इसको दिया मुझे नहीं दिया, तो फौरन दिल को ये मनाए कि इसको अल्लाह ने दिया तो मैं किससे हसद कर रहा हूँ, इससे नहीं अल्लाह के देने से हसद कर रहा, अल्लाह से हसद करने के बराबर अल्लाह से कोई हसद कर सकता। अल्लाह ने किसी को दौलत दिया, अगर हम हसद करेंगे अल्लाह इसको क्यों दिया, तो मतलब ये कि हम अल्लाह के खिलाफ जा रहे हैं, अल्लाह के फैसले के खिलाफ जा रहे हैं। हम ये बोलना चाह रहे हैं अल्लाह तबारक तआला को अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, समझ नहीं है जिसको क्या देना किसको क्या नहीं देना, इसको दिया मेरे को नहीं दिया, मैं ज़्यादा हकदार था, अल्लाह उसको नहीं देना था मेरे को देना था, मतलब अल्लाह को समझ नहीं है अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह को फहम नहीं है कि किसको क्या देना किसको क्या नहीं देना। अल्लाह जिसको दिया अपनी मर्जी से दिया, अल्लाह जिसको दिया सोच समझ कर दिया, अल्लाह जिसको दिया हिकमत है अल्लाह की उसको क्यों दिया, अल्लाह जिसको दिया उसके पीछे अल्लाह की मसलहत है, तो अल्लाह जिसको जो दिया है हम उससे राजी हो जाए, हम उससे क्या हो जाए, किसी को दौलत दिया हमको नहीं दिया हम राजी हैं, क्योंकि वो अल्लाह दिया उसको, उसका अपना कोई ज़ाती कमाल नहीं है। किसी को अल्लाह इल्म दिया और हमको इल्म नहीं दिया, अल्लाह की मर्जी है, कोशिश करें इल्म हासिल करने की। किसी को अल्लाह बड़ा आलीशान मकान दिया, दो बिल्डिंग है, तीन बिल्डिंग, चार बिल्डिंग दे दिया, हसद क्यों करना, अल्लाह की तकसीम पर राजी हो जाए, अल्लाह मुझे झोपड़ी दिया उसको बिल्डिंग दिया, हसद करने की कोई गुंजाइश नहीं, क्योंकि अल्लाह तकसीम फरमाया। जब अल्लाह तकसीम फरमाया तो हम उससे हसद नहीं कर रहे, अल्लाह की तकसीम पर हसद फरमा रहे हैं। लिहाजा कितनी बड़ी जुरअत की बात है, कितनी बड़ी जसारत की बात। एक और वाकया याद आया बताकर बात ख़त्म करता हूँ। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में या उलूम में लिखते हैं, एक बादशाह था, वो बादशाह के पास एक करीब, इतना करीब एक आदमी रहता था, दूसरे लोग हसद करते थे बादशाह इसको हमेशा अपने करीब क्यों रखता। वो करीब रहने वाला आदमी हमेशा बादशाह को बोलता था कि अरे बादशाह जो भी नेकी करता है, जो भी नेकी करता है उसको उसकी नेकी का अजर पहुंचता, और जो किसी के बारे में साजिश करता है, मंसूबा करता है, प्लान करता है और किसी को जो है कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, हसद करता है, तो वो बुराई खुद उस हसद करने वाले के ऊपर पलट के आती है। ये वो बात हमेशा बादशाह को बोलते रहता था। अब बादशाह सुनता था, उसकी नसीहत पर अमल करता था, दूसरे लोगों को हसद हो गया, बादशाह सलामत हमको करीब नहीं रखते, ये आपने तो इतना करीब क्यों रखते, इसके अंदर ऐसा क्या है जो हमारे अंदर नहीं है। अब वो एक आदमी उसमें से मंसूबा बनाने लगा कि इसको कैसा भी बादशाह से दूर करना, अब ये साजिश चल रही है, बादशाह से कैसा भी दूर करना, मकर चल रहा, कैद कहते इसको अरबी में, ये कैद चल रहा। बादशाह के पास आया, आकर बोला बादशाह सलामत, वो बोला आदमी है ना जो आपके करीब रहता हमेशा, वो आपके खिलाफ बोलता है आपके पीछे। बादशाह बोला क्या बोलता मेरे बारे में, तो बोलने लगा वो ये कहता है कि बादशाह के करीब में जब भी जाता हूँ बादशाह के मुँह से बदबू आती है, बादशाह के मुँह से बदबू आती है, लिहाजा वो आपके खिलाफ ऐसा बोलता रहता है। तो बादशाह बोला इसकी अलामत क्या है, अलामत क्या है, मैं कैसा पहचानूं कि वो आदमी सही बोल रहा है या आप सही बोल रहे हैं। तो ये आदमी जो साजिश करने वाला था ये बोला कि कल जब वो आपके पास आएगा तो आप उसको करीब बुलाओ ज़रा, भाई कितना करीब बैठे तो भी लग के तो नहीं बैठते, थोड़ा दूर ही बैठेंगे। तो बादशाह को ये मशवरा दिया कि आप और करीब बुलाओ, वो देखो अपने नाक पे हाथ रख लेता,
तो आप समझ जाओ कि वो वाकईतन आपसे नफरत करता है और आपके खिलाफ पीछे बोलता है। ये बादशाह को चढ़ा दिया, पट्टी पढ़ा दिया, बादशाह बोला ठीक है कल उन्हें जब आता तो मैं उसको अपने करीब बुलाऊंगा, अगर वो अपने नाक पर हाथ रख लिया तो तुम्हारी बात सही है, वो मेरे बारे में ऐसे बोल रहा है पीछे, लिहाजा मैं उसको सजा दूंगा। अब ये आदमी इसके पास आया, जो बादशाह का करीब ही था, उसके पास आगे बोला हजरत बड़े दिन हुए आप हमारे घर तशरीफ नहीं लाए, आप भी तशरीफ लाइए, हम आपकी दावत करना चाहते हैं, घर को तशरीफ लाइए, मेहमान नवाजी का मौका दीजिए, खिदमत का। ये आदमी घर चला गया, जानबूझकर वो खाने के अंदर ऐसी चीज मिला दिया जिसको खाने के बाद मुंह से बदबू आ जाए। मुंह से क्या आती बदबू को दूर करने के लिए हम क्या करते, कभी कोई पान खा लिए, कोई कई मुसलमान भाइयों में सिगरेट पीने की आदत रहती, तो अमूमन मुशाहदे में आई से बात बता तो वो क्या करते फौरन जो है उसके बाद कोई चॉकलेट खा लिए, कोई पान खा लिए, कोई क्यों, ताकि मैं किसी से बात करने जाऊँ तो वो नहीं आए। बस जब आप खुद उसको इतना मकरूह समझ रहे तो फिर इस्तेमाल क्यों कर रहे, आप खुद उसको इतना कराहियत वाला समझ रहे कि मैं किसी के साथ बैठूंगा तो वो मेरे जबान से मेरे मुंह से निकलने वाली बदबू से उसको तकलीफ होगी, आपको खुद वो इतना नापसंद है तो फिर आप इस्तेमाल ही क्यों कर रहे हैं ऐसी नापसंदीदा चीज़। हाँ ये अलग बात है कि इस्लाम के अंदर हराम नहीं है, हराम नहीं है लेकिन मकरूह है, तो उसका इस्तेमाल दुरुस्त नहीं है, नाजायज़ तो मैं नहीं कहूँगा लेकिन दुरुस्त नहीं है, नामुनासिब इस्तेमाल करना इस्लाम के मिजाज के खिलाफ है, लिहाजा ये गुटके और ये सब चीज़ें इसको अवॉइड करना चाहिए, मुसलमान के शान की चीज़ें और उसके लायक ये चीज़ें नहीं हैं। तो मैं बात बता रहा था कि वो खाने में ऐसी चीज़ मिला दिया कि जिसके बाद मुँह से बदबू आती, तो वो दूसरे दिन बादशाह के करीब पहुँचा, बदबू तो मुँह से इसकी आ रही थी। अब बादशाह करीब बुलाया क्योंकि वैसे ही प्लान था, बादशाह करीब बुलाया तो ये आदमी करीब गया तो मेरे मुंह की बदबू से बादशाह सलामत को तकलीफ नहीं होना, इस वास्ते ये अपने मुंह पर हाथ रख लिया इस तरह। अब वो बादशाह क्या समझा, ये मेरी बदबू इसको नहीं पहुंचना लिहाजा ये अपने नाक पर हाथ रख रहा है ऐसा समझ लिया, क्योंकि वही पट्टी पढ़ाई गई थी बादशाह को एक दिन पहले, तो लिहाजा उसने क्या किया, अब तो बादशाह को समझ में आएगा ये मेरा इतना करीब ही है लेकिन फिर भी ये मेरे बारे में ऐसा सोचता है। एक खत लिखा इसको जल्लाद को, खत लिखा के ये खत लेकर जो भी आता फौरन उसकी गर्दन निकाल देना और मेरे को इत्तला देना, नाम नहीं था उसमें, ये खत जो भी लेकर आता उसको तुम फौरन गर्दन निकाल देना। वो खत उसको दिया के बादशाह बोल दिया कि फलां जल्लाद को आप लेके जाके दे दो। उसको नहीं मालूम था उसके अंदर उसकी मौत का परवाना है, वो उसके अंदर उसकी मौत का हुक्म लिखा हुआ है। वो जा रहा रास्ते में ये दावत देने वाला आदमी जो हसद कर रहा था उससे वो मिल गया, कहा कि बादशाह क्या बोला, तो ये आदमी बोला बादशाह सलामत को एक चिट्ठी दिए लेके जाके उसको दियो बोले। तो उसने ये समझा कि इस चिट्ठी के अंदर कोई इनाम होगा, कोई ये बोला होगा इसको इतने सोना दे दो, इतने अशरफियाँ दे दो, इतने जवाहरात दे दो, ये होगा उसके अंदर, लिहाजा उन्हें तो हसद पहले से कर रहा था, इसको भी वो मिलना बोला मेरे को मिलना, इस वक्त वो बोला एक काम कीजिए छोटा सा काम है वो आदमी तक पहुँचाना है, आपको तकलीफ लेते साहब मेरे को दे दो मैं लेके जाके पहुँचा दूंगा, तो बोला ठीक है आप पहुँचा दो, वो उसको दे दिया खत। तो ये जो हसद करने वाला आदमी था वो गया वो जल्लाद के पास, कहा ये बादशाह आपको दिया, वो जैसे खोल के उसके अंदर पढ़ा क्या लिखा हुआ था, ये खत जो भी लेकर आता उसकी गर्दन निकालना और मुझे इत्तला देना, वो उसी वक्त फौरन उसकी गर्दन निकाल दिया, उसकी इत्तला बादशाह को दे दी। अब ये दूसरे दिन ये आदमी जो बादशाह के करीब रहता था सही वो सलामत और जिंदा बादशाह के पास पहुंचा, तो बादशाह हैरान, कल तो मैं इसकी मौत का परवाना लिख कर दिया था आज ये जिंदा कैसे, बादशाह पूछा कि तू जिंदा कैसे, कल तो मैं तेरी मौत का परवाना लिख के दिया था। तो सारी कहानी सुनाया कि मैं ऐसा जा रहा था वो फलां आदमी मिला वो रास्ते में ऐसा ले लिया मेरे पास से खत लिहाजा मैं बच गया। तो बादशाह कहता है हाँ जो हसद करता है वो खुद अपने अंजाम को खुद ब खुद पहुँच जाता है, उसको किसी और को अंजाम को पहुँचाने की ज़रूरत नहीं है, वो हसद किया था तुम्हारे से और तुम जो मेरे करीब रहते थे तुम्हारी कुर्बत पर उसको हसद हुआ था, लिहाजा वो तुमको मुझसे दूर करने के लिए तुम्हारे खिलाफ साजिश किया और मुझे तुम्हारे खिलाफ उकसाया था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कायनात का परवरदिगार वो अंधा तो नहीं है, वो सब कुछ देख रहा है, लिहाजा जो हसद किया वो खुद अपनी साजिश में आप आ गया और खुद अपने अंजाम को पहुँच गया। लिहाजा जो हसद करता है, इमाम गजाली इसको लिखे इख्तियार उलूम के अंदर, तो जो हसद करता है उसको किसी और के बददुआ की ज़रूरत नहीं है, उसको किसी और के बदले की ज़रूरत नहीं है, उसके किसी और के रिएक्शन की ज़रूरत नहीं है, जो हसद करता है उसका हसद करना खुद उसकी तबाही की तरफ उसको खुद ब खुद लेकर जाता है। लिहाजा किसी से हसद ना करें, ख्वाह मुस्लिम हो कि गैर मुस्लिम हो, अल्लाह ने जिसको जो कुछ दिया है अपनी मर्ज़ी से दिया है, हिकमत से दिया है, मसलहत से दिया है, और अल्लाह ने हमको जो भी दिया है वो भी अल्लाह ने अपनी मर्ज़ी से दिया है, तो हम अल्लाह की मर्ज़ी पर राज़ी हो जाएं, अल्लाह की तकसीम पर राज़ी हो जाएं, और हमेशा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते रहें कि अल्लाह हमारे दिलों को हसद से पाक कर दे। बानी जामिया निज़ाम आखिरी बार बानी जामिया निज़ामिया रहमतुल्लाह अलैह इमाम अनवारुल्लाह फारूकी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है मकासिदुल इस्लाम, उसके अंदर हजरत हसद के बारे में लिखते लिखते
एक शेर नकल करते किसी अल्लाह वालों का, फारसी शेर है, हजरत फरमाते हैं, कुफ्रस्त दर तरीक़े मा कीना दाश्तन, आईने मास्त सीना चो आईना दाश्तन। मतलब ये है कि हमारे तरीके के अंदर, हमारे मजहब के अंदर, हमारे मशरब के अंदर, हमारे मिजाज के अंदर किसी से हसद करना ऐसा है जैसे कि आप अल्लाह के साथ कुफ्र कर दिए हैं। हमारा तरीका तो यह है कि हम अपने दिल को आईने की तरह साफ और शफाफ रखते हैं। अल्लाह ताला हर मुसलमान को ये दौलत अता फरमाए और हसद से हर मुसलमान का सीना अल्लाह तबारक ताला पाक कर दे, और आका अलैहिस्सलाम जैसा चाहते हैं वैसी ज़िंदगी अल्लाह हमको अता कर दे। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।